सब्सक्राइब कीजिए हेल्थ टच चैनल को और बेल आइकन को दबाइए आयुर्वेदिक औषधियाँ और जड़ी बूटियों के बारे में सभी जानकारी पाने के लिए। इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें। नमस्कार दोस्तों, हेल्थ टच में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको जिस वन औषधि के बारे में बताने वाले हैं उसका नाम है गाजबा। इसको गांजुबा भी बोलते हैं और भी कई नामों से इसको जानते हैं। आगे मैं आपको इसके बारे में विस्तार से बताऊंगा और इसके बारे में पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी और आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। हाँ, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये जो गाजबा होता है इसमें छोटे छोटे कांटे होते हैं और ये एक बहुत ही अच्छी औषधि है। इसके बारे में इसके जो गुण होते हैं, काफ़ी सारे गुण हैं इसके। आगे मैं आपको इसके प्रयोग के बारे में बताऊंगा। इसके पहले हम आपको नाम बताते हैं, इसको किस किस नामों से जाना जाता है। इसको गाजबा तो बोलते ही है, इसके अलावा गाउजुबा भी बोलते हैं। इसमें इसका एक नाम अलसूर के नाम से इसको जाना जाता है। इसके एक गोजिबा के नाम से इसको जानते हैं और इस लैटिन में ओनिसम के नाम से इसको जाना जाता है। अंग्रेजी में इसको एफियम के नाम से जानते हैं। ये तो थी नाम की पहचान। और अगर इसके गुणों के बारे में बात करें और इसके जो इसके प्रयोग हैं उसके बारे में बात करें तो ये जो इसका जो स्वभाव होता है इस औषधि का, ये गर्म होता है और इसको तर गर्म भी कहा जाता है। ये प्रथम दर्जे का गर्म होता है और इसके कई सारे लाभ होते हैं। ये नज़ला जुखाम में बहुत अच्छा काम करता है। इसके अलावा अरक गाजबा भी इसका बनाया जाता है, जो कि रैक्स कंपनी का आता है, हमदर्द कंपनी का आता है। ये बना बनाया इसका अर्क आता है अरक गाजबा के नाम से, वो भी बहुत अच्छा काम करता है इन सभी रोगों में। इसके अलावा ये जोशांदे में एक मुख्य औषधि के रूप में प्रयोग किया जाता है। जैसे जो जोशांदे में दवाइयाँ प्रयोग की जाती हैं 7, 8, 10, 12 इस तरीके से जो जोशांदे में दवाइयाँ पड़ती हैं उसके हिसाब से ये उसमें एक मेन औषधि का काम करता है। गाजबा भी उसमें से एक होता है। इसका अगर मात्रा की बात करें तो इसको अगर हम लेना चाहें तो 5 से 6 ग्राम तक इसको, ताज़े जो फूल होते हैं, ये जो ताज़ा गाजबा होता है उसकी मात्रा ये 5 से 6 ग्राम तक ले सकते हैं। और अगर इसका जो सूखा हुआ, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये जो सूखे हुए गाजबा होता है जो कि ज़्यादातर पंसारी की दुकान पर मिलता है। ताज़ा तो आपको जंगल से ही लाना होता है, लेकिन पंसारी की दुकान पर सभी दवाइयाँ जो सूखी फॉर्म में आपको मिल जाती है। इसकी जो मात्रा होती है 3 से 4 ग्राम तक होती है। और इसके अगर लाभ की बात करें तो ये छाती के रोगों में बहुत अच्छा काम करता है। ये कफ को निकालता है और प्यास को बुझाता है। इसके फल से जो है मस्तिष्क और दिल दिमाग को ये ताकत देता है। इसके गाजबा जो खमीरे आते हैं उसमें भी इसका प्रयोग किया जाता है। ये यूनानी में बहुत ज़्यादा इसका प्रयोग किया जाता है, जिसमें खमीरा, गाजबा, अम्बरी, जैदवार, उदसली वाला, इस तरीके से कई सारे गाजबा आते हैं। खमीरा, गाजबा, सादा, उनके बारे में आपको अलग से वीडियो मिल जाएगी। आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और भी इसके कई सारे प्रयोग हैं। अगर नज़ला जुखाम में इसका प्रयोग करना चाहें तो इसको जो है, इसके पत्ते 6 ग्राम को 30 ग्राम पानी में भिगोकर इसको उबाल दे दें और उबालने के बाद जब ये अच्छी तरीके से उबल जाए तो उसके पश्चात इसको छानकर और इसमें थोड़ा मीठा या चीनी मिलाकर जो इसको प्रयोग करें तो ये आपके नज़ला जुखाम में काम करता है। इसका अर्क बना बनाया भी बाज़ार में उपलब्ध होता है, जैसा कि मैंने पहले बताया है। अगर इसके पत्तों को अगर आप इसका अर्क निकालते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप इसको बाज़ार से ऐसे ही बना बनाया ला सकते हैं। इसके गाजबा के जो पत्ते होते हैं 250 ग्राम लेकर इसकी ढीली पोटली बनाकर उसमें बांधकर 5 किलो पानी में रात को भिगो दीजिए और रात को जो है भिगोने के बाद प्रातःकाल उसके जो है हल्की आग पर 3 बोतल अर्क उसके तैयार कर ले, या आप इसका अर्क घर पर भी तैयार कर सकते हैं। अगर इसकी मात्रा की बात करें तो इस अर्क को आपको 100 ग्राम तक लेना होता है। 100 ग्राम तक की इसकी मात्रा होती है। वैसे आप इसकी जो मात्रा लेंगे वो आप अपने नज़दीक में जो वैद्य होते हैं उनसे संपर्क करके इसकी मात्रा को निर्धारित कर सकते हैं। और अगर इसको आप प्रयोग करते हैं तो नज़ले जुखाम में, तो इसके साथ जैसे 100 ग्राम आपने अर्क जो गाजबा होता है वो ले लिया, 25 ग्राम इसमें शरबत बनफशा मिलाकर अगर इसको पिलाते हैं तो ये हृदय की घबराहट में बहुत अच्छा काम करता है। इसके अलावा ये ज्वर में काम करता है, नज़ला को ये ठीक करता है, खांसी में इसका बहुत अच्छा प्रयोग होता है।
अगर आप इसको इस तरीके से प्रयोग करते हैं। ये शरीर में बन रही जो हरारत सी होती है, जैसे बुखार के जो लक्षण से रहते हैं लेकिन बुखार नहीं होता, उसमें भी बहुत अच्छा काम करता है। ये तो थी इसकी जो बुखार या नज़ला ज़ुकाम में। अगर इसको खांसी में प्रयोग करते हैं तो इसके जो गाजबा के पत्ते होते हैं 3 ग्राम, मुलैठी जो छिली हुई मुलैठी होती है वो 3 ग्राम, जूफा ये 3 ग्राम, गुल बनफसा 5 ग्राम और लसूड़िया जिसे निसोड़े भी बोलते हैं और सपिस्ता के नाम से भी जाना जाता है, उसके 9 दाने रात को 50 ग्राम पानी में भिगो दीजिए और जो भिगोने के बाद सुबह उठकर उसको उबाल लीजिए। उबालने के बाद उसे छान कर ठंडा कर लीजिए और 4 ग्राम शहद मिलाकर अगर उसको पीते हैं तो यह आपकी जो किसी भी प्रकार की खांसी जो होती है उसमें बहुत अच्छा काम करता है। जोशंदे में भी कई सारे मैंने शुरुआत में ही बताया जोशंदे में प्रयोग होते हैं, जैसे गाजबा हुआ और निशोड़े, उन्नाब, सपिस्ता, खत्मी, इस तरीके से इसमें 7, 8, 10 इस तरीके से जोशंदा बनाया जाता है। जोशंदे के ऊपर हमने पहले ही एक वीडियो बना रखा है, आप चाहें तो वो भी जाके देख सकते हैं। तो ये तो थी गाजबा के बारे में जानकारी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और इस तरह की जो वीडियो होती हैं आयुर्वेदिक दवाओं के बारे में या वनौषधि के बारे में जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आप इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि और भी इस जानकारी का लाभ उठा सकें। आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो के संबंध में अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसी और भी अच्छी जानकारी आपको देते रहेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, हंसाते रहिए और अपनी सेहत का ख्याल रखिए। धन्यवाद।